तो ये अपना फैन चालू हो गया। भाई इसकी स्क्रीन कहाँ से क्या है? भाई पैसे निकालना है एक WD ब्लू वाली। तो राज भाई लेने जा रहे हैं कैश, और मैं अभी बताता हूँ किस लिए। वो तो अभी आगे पता चलेगा। थंबनेल देख के तो आपको पता ही चल गया होगा। हाँ वो तो है। भाई पैसे निकालना है 1 लाख रुपए अपने हाथ में और यहाँ पे भैया खाना खा रहे हैं, ये अपने बातचीत कर रहा है। थोड़ी देर में हम लोग लेने निकल जाएंगे। जो भी बहुत रुपया बर्बाद कर रहा है, सपोर्ट कर दो प्लीज़ यार ब्लॉगिंग में थोड़ा बहुत। और ये देखो भैया क्या कर रहे हैं। अब इस मोमेंटम में पक्का अपने टारगेट। इनका काम ये है, दिन रात छापना है, दिन रात इसी से आ रहे लगा हैं। दूं इतने लगा दो सही है, काफी है। आ जाएंगे तो दिक्कत हो जाएगी। नहीं, डूबेंगे नहीं। लो, लो, लो। गारंटी है। अभी 20 मिनट पहले 22 रुपए की थी ये देखो ऊपर, देखो ऊपर, और अब 60 रुपए की है। वही तो कह रहा हूँ। एक उसकी वैल्यू बढ़ रही है, एक भाई आज मौसम तो बहुत ही बेहतरीन हो रहा है, एकदम ठंडा ठंडा बारिश हो रही है रोमांटिक। और हम लोग आ चुके हैं बटलर, मतलब आ चुके हैं नहीं, पहुंच रहे हैं बटलर। रोड क्रॉस कर लें अपना देसी जुगाड़। मेरे को फोन में टेम्पर पड़वाना है, हम लोग इसलिए बटलर जा रहे हैं। अभी तो बताएंगे भी नहीं ना। देख के समझिए। और हाँ एक चीज़ और, अगर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो और यार वीडियो को लाइक कर दो, कमेंट कर दिया करो, अच्छा थोड़ा भला हो जाएगा हमारा। और पुराने हो तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद वीडियो देखने के लिए। वंस अगेन हैप्पी बर्थडे। आदि को मैं इसलिए लेके आऊँ, इसे ज़्यादा जानकारी है। अभी मैं बोल देता, चलो छोड़ो, बोल ही दे रहे हैं पीसी के बारे में यार, क्योंकि थंबनेल से तो समझ ही जाओगे, तभी तो क्लिक करोगे। भाई बहुत देर से डिसीजन चल रहा है आदि और लक्की के बीच, क्या लेंगे कुछ समझ में नहीं आ रहा। जैन फूड जैन के लिए हमें तो पता ही नहीं जनरेशन कौन कौन सी आती है। इतनी देर हो गई आए हुए कि भैया ने चाय मंगा लिया आज फिर से। भाई मेरी रील एडिट करनी है, तो रील तेरी पहले रील ही एडिट कर देंगे। पेंडिंग पड़ी है। टाइम पास कर रहा हूँ, मैं भी चैनल बनाऊंगा, आप बता दें। अरे बिल्कुल, हम तो कहना है अभी सब लाल फाटक सब सामान और ले आएंगे। बात सुनो, सामान नहीं मिलता। वो सबसे जरूरी है। अरे तो खुद हमारा किराया का है, कुछ खराब हो गया, दे भी नहीं पा रहा है। नहीं, जो नहीं है वो दे देना, जैसे कि हम बता देंगे कौन कौन चीज़ चल के। अभी जाएंगे ना खुद। रिंग लाइट के अलावा बाकी बोल रहा हूँ, माइक और रिंग लाइट के अलावा। माइक आपका ही है ना? माइक और रिंग लाइट भी नहीं ना मेरी। तो बात अब ये काम बढ़िया हो रहा है, यहाँ जगह हो जाएगी खड़े होने 50 की वाली आराम जो से। है जो फेस तो भाई फाइनली अपना सब कुछ हो चुका है, डन। अब बनने जा रहा है, थोड़ी बहुत देर में ही स्टार्ट हो जाएगी। सारी ये चीज़ें जो रखी हुई है अपने ही सामान है। ये अपना कैबिनेट खुल रहा है भाई, वेब्रोनिक्स का कैबिनेट मंत्री। अरे ये जो आपने मेरे को बताया है, ये तो पहले आपने कब में बताया था मेरे को? ब्लैक है। अच्छा, आया है, बढ़िया लग रहा अभी ये जो पहले बताया था वो वाला नहीं मिलेगा? है। लुकिंग सेक्सी। वो वाला खत्म है, KF वाला मिलेगा। इसका हुआ है लेकिन थोड़ा सा। वो तो दूसरा है, कितना है ना ये? उसमें शीशा एक दिया ना भैया ने उठाया। उस साइड वाला पार्ट यूएसबी ये गिलास है, ग्लास है। तो भाई इस पे तो हल्का डेंट हो गया है। देखने वाली चीज तो सही होनी चाहिए। तो वही ले लो फिर। देखो मम्मी देखे? आगे से तो बहुत तगड़ा लगा। मम्मी देखो, मम्मी कहीं यही पिच का हुआ ले आया है। ये हल्का सा ये डेंट इकट्ठी 5 उठाएंगे। दिख रहा है, हल्का सा डेंट। इसी कारण से हम दूसरा पीस मंगा रहे हैं। सारा सामान आ चुका है अपना, बिल्ड होना स्टार्ट हो जाएगा। पढ़ लो भाई आप लोग क्या क्या, बाकी मैं आपको स्टूडियो का टूर दूंगा तब तो सब कुछ बता ही दूंगा। एक डी पोर्ट है इसमें। डी पोर्ट है, एक डी पोर्ट है, HDMI है, BGA है, 2 3.0 है, 2 नॉर्मल है। इसमें HDMI नहीं, USB 4 है, 2 3.0 है, 2 2.0 है, एक डी पोर्ट है, एक HDMI पोर्ट है। टाइप सी नहीं है। टाइप सी नहीं है। चेक कर लो आदि। नहीं मतलब इसको i7 12th जनरेशन। हाँ i7 KF वाला। KF। ठीक ठीक। एडिटिंग के सॉफ्टवेयर चलाने सीखे या सीख गए करते करते? ऑटोमेटिक। इनको देख देख के, ये एडिटर है बड़े पैमाने के, ये गाने एडिट करते हैं। ये होता है प्रोसेसर। हमें तो यही नहीं होता प्रोसेसर होता कौन सा। मैंने तो अपना वरना ये उस वाले मॉनिटर के पीछे चिपका हुआ है इस पर।
वास्तव में बहुत देर का काम है। एक भी पेज कम ना हो जा। पिछली बार 1.5 घंटा लगा था इसे पैक करने में, क्यों फैन लगाने में यार। अच्छा i7 12700 KF लगवाया भाई हमने। मैंने आसूस या एसरॉक्स बोला था, एसरॉक्स लग रहा है। जहाँ कुछ गड़बड़ होगा मैं आपको तुरंत बोल दूंगा भैया ये चीज लग रही है। भैया वो जो लाइटिंग है ना, ये फैन की लाइटिंग आ रही है यहाँ पे। मैंने पूछा ये क्या चीज है, डिजाइन है क्या, बोले फैन की लाइटिंग है। ठीक है ना, XPG देखने में देख के दिल खुश हो गया। बस ये है ना, यही होती है। तगड़ी लग रही है, ऐसा लग रहा है। बढ़िया तो अच्छी लगती है। RGB भी है, RGB खाली रेड है। ये नॉर्मल है। जो हरे रंग, जो मेरे CPU में लगी है हरे रंग की, वो आते हैं ऐसे करते हैं, निकालते हैं, फिर इरेजर साफ करते हैं, दोबारा आके ऐसे करके चल जाता है मेरा। ये है भाई अपना ग्राफिक कार्ड Zotac गेमिंग GeForce RTX 3050। देखो वहाँ पे काम चल रहा है, एक्सपर्ट साहब आ चुके हैं, वो अपना काम कर रहे हैं। यहाँ पे हमने ये रखा है, ये अपना पावर सप्लाई रखा है। वो देखो पावर सप्लाई क्या DDR6 है। DDR6 है तो बढ़िया है। लंबे पेच है। DDR6 नया वाला अपना कैबिनेट आ चुका, बढ़िया लग रहा है। इसमें यहाँ पर RGB होगी पूरे में। चलो बस बढ़िया ही लगे। इसमें वो ये 3 USB, वो माइक्रोफोन और हेडफोन। ये कैसे पता, ब्लू कलर नहीं, ये थर्ड का है और ये दो मतलब ये 3.0 है, ये 2.0 है दोनों। ये रिस्टार्ट है, ये पावर ऑन ऑफ है, ये LEDs हैं इसकी। बहुत काम करना पड़ रहा है, मैं तो लग ही नहीं पा रहा। ये भी एक पार्ट है PC बिल्ड का। हाँ, कमला पसंद बिना कहा PC बिल्ड ही नहीं हो पाएगा। अपना वारंटी कार्ड शायद पेपर वर्क होगा। अच्छा, ये आप लिखला खेलना है, यही है सब असली जड़। भैया ऐसा करना है जरा GeForce RTX। ठीक DDR6 है। DDR6 है, चलो बढ़िया। ये रही भैया अपनी SSD WD ब्लू वाली। चलो चलो, अच्छा नहीं सही है। 3500 MBPS क्या है भैया? पावर सप्लाई की केबल है। अच्छा, पावर सप्लाई की केबल। अच्छा यार, पूरा खोलना पड़ेगा। इतना बड़ा तो हमारा वो भी नहीं है। 2 कीबोर्ड मंगवाए, वो भी चलेगा। हमारा भी नहीं था, तभी तो हमने वाला नहीं लगा। आपको दूसरी दे देंगे हम। क्या लेंगे? अच्छा अच्छा, रख लेना, ये रख लेना फ्री में। छोड़ो ओरिजिनल है, जे बड़ा लगवा लेंगे, कोई बात नहीं। तो ये अपना फैन चालू हो गया, सब सेटअप हो गया। Zotac गेमिंग का अपना GeForce RTX है। यहाँ पे विंडो थोड़े से बग्स हैं। ये पावर सप्लाई नहीं चल रही है, ये लोकल अभी केबल रेडी रखी है, हम दूसरी केबल करा देंगे। ये अपना अभी ये जल इसलिए नहीं रहा क्योंकि अभी पता नहीं सिंक कुछ बता रहा था, ये वो होगा। इतनी सी पाई है अभी, तो ग्रीन ग्रीन दिख रही है, पूरी हो जाएगी तो विंडो अपनी अपडेट हो जाएगी। 47% हो चुकी है भाई। इस पे अपना नाम मैंने डाल दिया राजा, शायद आपको हल्का हल्का दिख रहा, बाद में ऐसे इसी कर देंगे। हाँ भाई। तो भाई कुल मिला के 90,000 का मामला ये है, जरा सा। ये पूरा भाई 90,000 का ये फैन और ये तो 34-3500 का ही होगा, 4,000 का होगा। 4,000 में इतनी तो पूरे घर में अपने केबल नहीं है। 750 वॉट की भाई हैवी भी है यार, अच्छा खासा। अरे सबसे हैवी यही होता है। इस पे हम अपग्रेड भी कर सकते हैं i9 तक, कुछ नहीं होगा भैया कह रहा है।
भाई अभी अभिषेक सब कुछ करा रहा है, उसमें ड्राइव कुछ इंस्टॉल हो रही है, पता नहीं ग्राफिक कार्ड की। वो LG की बता रहा है जी, वो देख लो अल्ट्रा वाइड वाली, वो अच्छी है 2K है, तो वही देख लो। क्या चीज़ फोन नहीं था मतलब IPS, हाँ मतलब देख लेना यार, वैसा ना हो नेगेटिव दिखे एक दूसरी तरफ से। तो आप में जा रहा है मॉनिटर देखने, देखते हैं मॉनिटर में कौन सा बढ़िया IPS, फिर रहने दो और क्या, जब साइड से नेगेटिव वगैरह दिखेगा तो और क्या। भाई सुबह से शाम हो गई, बटलर में ही बैठ पा रहे हैं 2 बजे से। भाई इधर आए हैं मॉनिटर देखने, देखो मॉनिटर समझ आए कि टीवी LG वाला देखेंगे अल्ट्रा वाइड। LG क्या है, इमेज इलेक्ट्रॉनिक्स सबसे बढ़िया है, बाकी ये सब तो यहाँ पे सब सही। भाई कितना तगड़ा लग रहा है अशोका फार्म, डीजे लगवा रखा है, डीजे के हिसाब से यहाँ पे लाइटें बदलती हैं। इम्पोरियो पता नहीं क्या ऐसे बोलते हैं, मैं आज तक बोल ही नहीं पाया। भाई भूख लगने लगी इन दोनों को, तो मैंने ये टिक्की खा लो और क्या। अभिषेक भाई अभी आ नहीं पाया, अभिषेक भाई को वहीं बैठा रहा, उसके लिए मैं बाद में कुछ ना कुछ खिला दूँगा। अभी फ़िलहाल तो शायद लक्की भैया ही पेमेंट करें, मैं करूँगी नहीं। और अभी हम लोग सामने वहाँ पे जाएंगे डेल पे देखना, क्योंकि वहाँ तो हमें मिला नहीं कोई भी मॉनिटर। अब डेल पे देखते हैं, भैया जानने वाले हैं, देखो डेल पे मिल जाए तो भैया बढ़िया ही बढ़िया। भाई इसकी स्क्रीन भी कहाँ से क्या है यार, तगड़ा लग रहा है भाई। इसको थोड़ा फ्रंट में कर दीजिए, लगता हाँ बस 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 बस। अरे बहुत प्यारा बढ़िया। 2-3 फैन और होते और तगड़ा लगता है ये देखने में। फाइनली हमारा प्रोडक्ट हो गया रेडी। भैया चेक कर रहे हैं माउस और कीबोर्ड। बताना कमेंट में कीबोर्ड कैसा है। भैया हमारे किस चीज में? अरे बीजेपी के महिला मोर्चा अध्यक्ष है ये। चाहिए ट्रेड गाइस प्लीज सपोर्ट करें। आज फिर निफ्टी एक्सपायरी पे मैंने ये अमाउंट जनरेट किया, मार्केट बंद होने में 15 से 10 मिनट पहले। ठीक है, विश्वास ना हो तो मार्केट आप एनालाइज करके देख सकते हैं कितना बड़ा मूव आया था। एक और आता है इसमें, ये तो कुछ भी नहीं। मॉडल यही है। सही बात, कम लगाए थे तो कम पाए। सोचो जीते लगाए लगा होते। देते। आज पीसी लेना था बहुत दिनों से, तो सोचा एक ट्रेड मार दे, पीसी के पैसे आ जाए, ले ले भाई। इनकी शक्ल पे क्या हो गया, ये कह रहे पीस लैपटॉप लो। ये पीछे पड़े हमारे, इन्हें ट्रेड सिखा दो भाई। ये उतार दो, आधी गर्मी नहीं है अब। ये हमारा, अरे यार ये भैया मत करो, कीबोर्ड माउस जोड़ दिया भैया ने। अभिषेक भाई से उठा रहे हैं, बिल्कुल डब्बे में डलवाने की कोशिश हो रही है, पैक करना चाह रहे हैं लेकिन हो नहीं पा, बहुत बल्कि है। अभिषेक भाई थोड़ा लेबर बन चुके हैं अब तो। प्रेम भाव से उठाना है। इसी आए दुकान अंदर से भी देख ली, सब पता चल गया क्या क्या रखा है। और इतना भारी हो गया। ये ऐसी करते हैं मतलब लंबे में, ये हिस्सा नीचे जाएगा। हाँ ये हिस्सा नीचे जाएगा ना, ऐसे करते। बहुत ही ध्यान से नुकसान हो गया भाई। तू यार सुप बोल यार। आधी टीका लगा, भैया कह रहे हैं घर ले जाते हैं इसकी टीका को लगा के आरती कर लेना, अब निकलना जाए उसमें से। नहीं उंगली लगा, अंगूठा लगा रखा। चेहरे पे थोड़ी सी नमी है, आंखों में नहीं मैं खुश हूँ, क्योंकि ये गड्डी इनके हाथ से जाने वाली है इस सब सामान के लिए। यार वहाँ मुझसे नहीं हुई, यहाँ पर ऐसी कर दी मैंने। वाईफाई, ब्लूटूथ, स्कैनर भी लिया, पता नहीं मॉल में काम करेंगे। ये आपके बीटी और इसमें जाली बॉक्स में है। सही है ना भैया? ये होता होगा भैया और अपना वो तो गई प्रोसेसर, एक मिनट देख लो बस। हमने 3 चीजें सोचा, हमें पता ही नहीं मदरबोर्ड। भैया पूरी एक है ना 40 और ये तो नौकरी पे ही लग गया इनने सोचा। और कुछ दिखाना भैया, कुछ नया। हमारा पीसी बजट से बाहर चला गया तो भैया एक दिन के लिए काम हम ये कह रहे हैं कि वाईफाई वो वाले की जगह ये वाला इसके अंदर लगवा दे रहे हैं, इसके अंदर फिट करा दे रहे हैं। ये आ गया हमारा ब्लॉग, वो ब्लॉग बिल नहीं भाई हमने कैबिनेट के पैसे नहीं जोड़े, देख लो कहीं भी कैबिनेट लिखा नहीं, इसीलिए 88,300 पहुंचा। लो जी, ठीक है, कैबिनेट जुड़ के अपना वही हो जाएगा 92 जी हूँ मैं। चलो भैया कितने ये 75 है ये, ठीक है। और कितने करना है? अरे ऐसे ही कर लेते हम, ऐसे 575 परेश रावल फिर कड़ा पे रोहित रावल नहीं,
अच्छा दूसरा वाला तोतला सेठ नहीं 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 कबाड़ी वाला क्या नाम? वाला ये कचरा से कचरा उनने तोल के बता दिए कितने पैसे। खाली होगा ऊपर से नीचे तक, बस कपड़े ही उतरना रहेगा, वो ही मॉनिटर लेंगे उतर जाएंगे। तो भाई अब निकल आ चुके हैं, मतलब लक्की ने छोड़ दिया, ब्लॉग बनाना ही बिल्कुल भूल गए थे बातों बातों में। सामने लाइट ब्लिंक कर रही है, मतलब कोई ना कोई चक्कर इस रोड पे होता ही रहता, मतलब चक्कर जरूर है यहाँ पे। अगर लाइट ब्लिंक करे तो आप सोच समझ के निकलें, अगर लोकल के नहीं है तो भाई अब तो थक गए, मॉनिटर तो ले नहीं पाए, कल आएंगे मॉनिटर लेने। देखो तो इस ब्लॉग को भी यहीं पे ख़त्म करते हैं, बहुत थक गए। तो अगर ये आदि भाई तो सो गए आगे फ्रंट सीट पे ही अपने। तो अगर ये ब्लॉग आपको पसंद आया तो ब्लॉग को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और जुड़े रहें हमारे साथ। और प्लीज़ भाई सब्सक्राइब करो, शेयर करो और कमेंट भी करो यार, लाइक करो, क्योंकि अब बहुत खर्चा कर चुके हैं हम। ठीक अब है? तो मांगता है भाई, अब तो ये है कि घर से भी नहीं मिलना, गाड़ी नहीं मिल रही थी, बड़ी मुश्किल से तो गाड़ी दी कि तुमने बर्बाद करके रख दिया। और बल्कि अपनी सेविंग है बहुत, हद से ज़्यादा अपना लगा रहे हैं, तब ये सुनने के लिए मिल रहा है। तो ठीक है, अब आप लोग की इच्छा है, फिर तो करना चाहो तो कर भी सकते हो, नहीं करना चाहो तो नहीं भी कर सकते हो, दोनों ही ऑप्शन है। आम आदमी हो, आप पे अधिकार है इस चीज़ का। तो ब्लॉग को एंड करते हैं, तो हर हर महादेव।